नमस्कार सकाल ओडिशा को आपण मानक स्वागत करुछि मु बंदिता बुलेटिन आरंभ करबा वर्तमान एक गुरुत्वपूर्ण खबर अनुगुल जिला कुमंड गाँव में अग्निकांड घटी 20 बखरा घर पोड़ी पाउंस हो जाइछि। घर भीतर थिबा समस्त जिनिसपत्र नष्ट हो जाइछि। गतकाली राति प्राय 12टा बेले ये अग्निकांड घटिथिला। एक बाहाघर प्रोसेसन बेले बाण फुटा जाउथिला सेठारु निया बाहरी हठात गोटे घरे निया लागि जाइथिला। राति रे समस्त सोइथिबारु केही किछि जानि पारि नथिले। निया लागिबा परे प्राण विकल रे पिला छुआ को नै बाहर को पळाई आस्थिले लोक माने। तेनु केही किछि जिनिस बाहर करि पार नथिले। खबर पाई दमकल बाहिनी पहुंची निया को आयत्त करथिले। तेबे प्रशासन बेले बाण फुटारु निया बाहरी अग्निकांड घटिथिबारु घटना को नै उत्तेजना देखा दैथिला। विपन्न परिवार गुडी को सरकारी सहायता पाई दाबी होईछि। अनुगुल जिला कुमंड गाँव में अग्निकांड घटी 20 बखरा घर पोड़ी पाउंस हो जाइछि। घर भितर थिबा समस्त जिनिसपत्र नष्ट हो जाइछि। एनेकी अधिक आलोचना पाई फोन लाइन रे अछन्ते हम प्रतिनिधि भिकारी बहंती। भिकारी जानिबा को चाहिबो अग्निकांडर तो कारण जना पड़ी सारलाणी। प्रशासनिक अधिकारी कोन कहउछन्ती? बंदिता गतकाली राति रे विलंबित राति 11:30 और 12टा मध्य कुमंड गाँव में जो भली अग्निकांड घटिला प्राय 20 बखरा घर पोड़ी जाइछि। एवं अनुगुल रे वर्तमान भी राति रे शीत टिके थिबारु लोक माने घरे कबाट बंद करी घर भितरे सोइथिले। हठात बाणर निया लागि घर जली जाइथिला। तेणु लोक माने केही किछि उद्धार करि पार नथिले, जानि पार नथिले। तेणु निया लागि पाति गोळ सुबिबारु सेमाने कोन हेछि बोली बाहर को आसिले एवं निया जळुथुवा सेमान घर जळुथुवा देखि पिला छांगु नै कि प्राण विकल बाहर को पळे आसिले। तेणु कोनोसी जिंस सेमाने बाहर करि पारि नांती। तबे खबर पाई दमकल बाहिनी 2टी दमकल गाड़ी नहीं पहुंची और निया को आयत्त करते किंतु सेते बेलू सबकि पोड़ी पाउंस हो जाता। ए बंदिता ये प्रश्न उठुची कुमंड गाँव टी अनुगुल सहर उपकंठे सहर तो मात्र 1 ରୁ 2 किलोमीटर मध्य अवस्थित। तेणु राति 10टा पर जो डाकबाजी जंत्र और बाण फुटा बंद से किभली भाव में राति 11:30 ରୁ 12टा मध्य बाण फुटा जाउथला एवं डाकबाजी डीजे साउंड लगा जाइथिला। ताहाकु नै मध्य से अंचल सामान्य उत्तेजना देखा देइथिला। तेणु प्रशासनिक अधिकारी माने एथि प्रति निश्चित भाव पदक्षेप नेबे लोक आशा करिसेंती। वर्तमान सुधा कौन प्रशासनिक अधिकारी लोकों पाखे पहुंची नांती। किसी समय पर पहुंचे लोक मानकु की प्रकार सहायता देबे ताहा से माने पहुंचला पर भिकारी तथापि से पाखापाखि से अंचलर जे सरपंच अछंती किंबा जे ताठु उपरिस्थ अधिकारी अछंती से माने की पहुंचलेनी की? जेहेतु विलंबित राति घटी नियंत्रण है प्राय राति 1 ରୁ 1:30 पर्यंत होता। तेणु प्रायतः कौन अधिकारी पहुंची पार ना। सकाळु सकाळु किसी स्वेच्छासेवी संगठन जाइए पहुंची। तेणु आउ किसी समय पर प्रशासनिक अधिकारी पहुंचे बोली आशा कर पंचायत तरफ से लोक विपन्न परिवार गुड़िकर आवश्यकता अनुसार किसी सहायता देवा स्थानीय पंचायत तरफ निश्चित भाव धन्यवाद भिकारी। सविशेष आलोचना अनुगुल जिला कुमंड गाँव में अग्निकांड घटी 20 बखरा घर पोड़ी पाउंस हो जाइछि। गतकाली मध्यरात्रि रे अग्निकांड घटिथिला एवं बाण फुटारु निया संजोग होइथिबा कहा जाउछि। अन्यपटरे केही प्रशासनिक अधिकारी वर्तमान पर्यंत पहुंची नाहंती। केते परिमाण संपत्ति नष्ट होइछि, केमिति कोन आर्थिक सहायता दिया जिवो से नै कि मध्य कोनोसी प्रकार सूचना मिली नाही। किंतु अग्निशम विभाग गतकाली राति रे ही पहुंची निया को आयत्त करथिले। लक्षाधिक टंका संपत्ति पोड़ी पाउंस होइतिबा साधारण लोक माने दाबी करुछंती। परवर्ती खबर को आसिबा बालेश्वर स्टेशन निकटस्थ पेरिस बेकरी रे अग्निकांड। बेकरी निया लागि लक्षाधिक टंकार संपत्ति नष्ट हो जाइछि। स्टोर रे थिबा समस्त आसबाबपत्र पोड़ी नष्ट हो जाइछि। खबर पाई अग्निशम विभाग कर्मचारी पहुंची निया को आयत्त करिसंती। अग्निकांडर कारण एजाय अस्पष्ट रहिछि। बालेश्वर स्टेशन निकटस्थ पेरिस बेकरी रे अग्निकांड होइतिबा खबर हस्तगत हेउछि। खबर पाई अग्निशम विभाग पहुंची निया को आयत्त करिसंती। किंतु बेकरी रे निया लागि लक्षाधिक टंकार संपत्ति नष्ट हो जाइछि। एनेकी अधिक आलोचना पाई फोन लाइन रे अछन हम बालेश्वर प्रतिनिधि विभूति भूषण राणा। विभूति वर्तमान पर्यंत अग्निशम विभाग किछि स्पष्ट कलानी कि अग्निकांडर कारण नै? देखो बनता जहाँ गतकाल विलंबित राति बालेश्वर स्टेशन निकट में जो पेरिस बेकरी अग्निकांड घटला अग्निकांड प्राय लक्षाधिक टंकार जो आसबाबपत्र नष्ट हो जो पेरिस बेकरी जो जिनस भी नष्ट हो बर्तमान तदंत कर अग्निशम विभाग स्पष्ट जना कारण तदंत जारी रही। तथापि केते परिमाण संपत्ति नष्ट होईछि, कोन थिला ता भीतर बहुत लक्षाधिक टंका संपत्ति नष्ट होईछि। शॉर्ट सर्किट संदेह करा जाउछि। अग्निशम तार तदंत जारी अछि। निया आयत होई अछि एवं अनेक दशक नष्ट होईछि। बर्तमान संदेह करा जाउछि जे शॉर्ट सर्किट जुगरे एखान घटवा अनुमान करा जाउछि।
विभूति वर्तमान पेरिस बेकर जे मालिक रही कि जे कर्मचारी रही से कौन कहते देखो कौन कर्मचारी स्पष्ट सूचना दौना अग्निशम विभाग तदंत जारी रही तेणु जना पड़े स्पष्ट हो पार घटना संपर्क में निश्चित भाव में धन्यवाद विभूति सविशेष आलोचना बालेश्वर स्टेशन निकटस्थ पेरिस बेकर अग्निकांड लक्षाधिक टंकार संपत्ति नष्ट हो जाइछि। ए घटना अग्निशम विभाग कर्मचारी पहुंची निया को आयत्त करिसेंति किंतु जहां अनुमान करा जाउछि हुए तो सर्ट सर्किट कारणरू अग्निकांड होई थाई पारे। बीजेपुर दखल पाई शेष पर्यायर प्रचार लड़ई आज संध्यारे प्रचार प्रक्रिया शेष होतिबारु सबु दल प्राणमूर्छा उद्यम जारी रखिछंती। प्रचार शेष दिन में सबु दल चलाइबे माराथन कैंपेन। घर को घर बुली निज सपक्ष में भोट मागिबे प्रार्थी। बीजेडी पक्षरु रीता साहूंक लागि नेता सांसद और विधायक प्रचार करिबे। सेहिपरि बीजेपी प्रार्थी अशोक पाणिग्राहींक लागि स्टार प्रचार करिबे नेता एवं अभिनेता। अन्यपटे कांग्रेस मध्य निज गड़ सुरक्षा लागि चलाइछि जोरदार उद्यम। कांग्रेस प्रार्थी प्रणय साहूंक लागि प्रचार करुछंती हेवीवेट नेता। दिनक परे निर्वाचन आज प्रचार शेष दिन थिबा बेले बीजेडी पक्षरु रीता साहू बरपाली एनएससी रे कैंपेन करिबे। घर को घर बुली निज सपक्ष में भोट भिक्षा करिबे। किपर निर्वाचन में विजयी हेबे से नहीं भोटर को भोट मागिबे। सेपरि दलीय नेता सांसद और विधायक बीजेपुर विभिन्न अंचल बुली रीता साहूंक लागि कैंपेन करिबे। प्रचार शेष दिन में पूरा सरगरम हेबो बीजेपुर राजनीति। सेपरि बीजेपी मध्य प्रचार को जोरदार करिछि। बीजेपुर विभिन्न अंचल बुली अशोक पाणिग्राहींक लागि डोर टू डोर कैंपेन करुछि भारतीय जनता पार्टी। हेवीवेट कैंपेनिंग रे शामिल होई अशोक लागि भोट भिक्षा करुछंती बीजेपी नेता और केंद्र मंत्री। शेष दिन में बीजेपी पक्षरु बीजेपुर बरपाली एनएससी रे प्रचार कराजिबो। अभिनेता मिहिर दास और अनु चौधरी बरपाली रे प्रचार करिबे। श्रीतम दास और पिंकी प्रधान खेमासोरा और बारागुड़ा भटिका रे प्रचार करिबे। सेहिपरि पाटकुलुंडा और कुंभारी रे अपराजिता प्रचार करबाको थिबा बेले हरिहर महापात्र सतलमा दुलंडी काइसर रे कैंपेन करिबे। कांग्रेस मध्य निज गड़ सुरक्षा लागि चलाइछि जोरसोरे उद्यम। कांग्रेस प्रार्थी प्रणय साहूंक लागि प्रचार करुछंती हेवीवेट नेता। पीसी सभापति प्रसाद हरिचंदन, नरसिंह मिश्र, हेमानंद बिस्वाल, निरंजन पटनायक, श्रीकांत जेना, प्रदीप माझी, सस्मिता बेहेरा प्रमुख बीजेपुर गाइसलट और बरपाली ब्लॉकर विभिन्न अंचल बुली कैंपेनिंग करिछंती। गाँ गाँ बुली भोट मागुछंती प्रार्थी प्रणय साहू। एनिक अधिक आलोचना सीधासख जा बरपाली सेठारे अच्छे प्रतिनिधि मलय रंजन महांती। मलय जेहेतु प्रचार शेष दिन रहुछि निर्वाचनी हावा केमती रही बरपाली रे एवं आज स्ट्राटेजी कौन रहुछि दल मानकर प्रचार देखु जेहेतु शेष दिन आज मुंडी मरियो जेते जे परिश्रम करिथाउ आज ही रूप नब से सब पॉलिटिकल पार्टीज प्रमुख लोक माने प्रमुख नेता माने आज रेस रे दौड़ी पारिछन। सकाळु सकाळु से उठी माने निज नित्यकर्म सारी मुवमेंट आरंभ हो जाइए मानकर कारण आम देखू अन्य दिन मानकर टिके टिके लेट हुए किंतु आज सकाळ 8 देखो प्रमुख जो नेता माने से लीडिंग रे आसिकी से दौड़ा आरंभ कर देइछन्ती एवं घर घर बोली कैंपेन करबा मध्य आरंभ कर देइछन। बरपाली रोड रे अछु एवं आम संगे शामिल होइछन्ती लोकनाथ महारथी युवा कांग्रेस सभापति एवं कौन कहबाक चाहिए आप देखते आज शेष दिन मुंडी मारे आपण मैंने सब पॉलिटिकल पार्टीज बर्तमान रेस रे दौड़े किंतु कांग्रेस निज गड़ थी भी केते स्ट्रांग कर प्रचार प्रसार में बीजेडी विजयी बर्तमान आगे देखो प्रचार प्रसार गोटे माध्यम किंतु प्रचार प्रसार आपण हजार हजार कोटी टंका प्रचार प्रसार खर्च करी पूर्वर बहुत नेता हारी तार नजर अच्छे एवं गोटे उपनिर्वाचन को से जो विजु जनता दल और भारतीय जनता पार्टी जो भाई भाव व्ययबहुल कर भाव कला टंका ये खर्च कर मुवमेंट करेंगे लोक हार्ट को केमी टच करेंगे भोट केमी कन्वर्ट करेंगे शेष दिन बहुत कम समय बाकी देखु बीजेपुर बासी दीर्घ 15 वर्ष है सुबल दादा को जितौले हाथ चिन्ह को जितौले आम ग्रास रुट्रे बुलुचु लोकों पाखे पहुँचुचु से कहते परिवार
स्त्री और पुओ बीजेडी को पलैंट कि आम अच्छु कांग्रेस कांग्रेस को भोट देबू और कांग्रेस ये गड़ थिला कांग्रेस कांग्रेस 100% देखु एमाने आपण देखु विजु जनता दल और भारतीय जनता पार्टी टंका खर्च कर 2014 माननीय अर्थमंत्री को सुबल दादा हरई से इलेक्शन से बहु हजार हजार कोटी टंका ये खर्च कले कांग्रेस गड़ थिला कांग्रेस गड़ ये पुनर्बार रहिबो विजेपुरवासी बरपालीवासी कांग्रेस सांगे थिले अछंती एवं एठिकार मुद्दा को नहीं लड़ाई होउची आपण देखंतु कृषक माने एठी होचंती ओडे मेन फैक्टर एवं कृषक समाज रु जने प्रार्थी को कांग्रेस दल देइची प्रणय साहू जने चषा पुओ से चासी परिवार रु आछंती एवं दीर्घ 25 वर्ष होला पंचायत इलेक्शन में से जीती आछंती मुद्दा को नहीं लड़ाई होउची तेनु कांग्रेस सहित जो लोक मान रहिथिले सेमान रहिबे बोले आशा रखंती एवं आज शेष दिन रे जोरदार प्रचार कराउछ कोन कहिबा आपण माने केमती देखुचंती प्रचार रे शामिल हिचन आपण माने मेरे को तो लग रहा है पूरा चांस है अपना पार्टी का कांग्रेस पार्टी का क्योंकि हम भी जहाँ जहाँ गए हैं प्रचार किए हैं यही सुनने को मिला है कि हम लोग पहले से कांग्रेस सपोर्टर हैं और रहेंगे और हमारा साथ है कांग्रेस के साथ है कोई दिक्कत नहीं कहक चाहिए आपण माने केमिति मूवमेंट रही एवं शेष दिन रे केमिति कोन मुंडी मारिबे वर्तमान बीजेडी एवं बीजेपी रो जो टंका एवं स्टार प्रचार एठी किसी काम करिवो नाही दीर्घ 15 वर्ष धरी बीजेपुरवासी कांग्रेस सहित अछंती एवं रहिबे मध्य एवं एथिरु 100% आम एठी बीजेपुर रे विजय हासिल करू दिन देखंतु कांग्रेस मध्य जोरदार मातीची एवं जेते स्टार प्रचारक जेते जा हेले भी कांग्रेस सहित लोक मान रहिबे से आशा रखिचंती एवं शेष दिन जोरदार उद्यम मध्य करूचंती सेमति अन्य पॉलिटिकल पार्टी डोर टू डोर कैंपेन ऊपर अधिक गुरुत्व देउछि कि कांग्रेस दल निश्चित भाव पचारि बुझिबा लोकनाथ बाबू आपण शेष दिन रे डोर टू डोर कैंपेन गुरुत्व दौचंती ना केमिति कोन शेष दिन केमिति कोन करू देखंतु हमर विभिन्न भाव रे हम काम बांटी देइछु आमे डोर टू डोर कैंपेन संगे स्ट्रीट कॉर्नर मीटिंग एवं मेन फोकस करूछु युवा वोटर मानकु तांको 10 जन 20 जन ग्रुप करी आमे तांकर गोटे आमे जो मुद्दा को नहीं आमे कांग्रेस दल गोटे आइडियोलॉजी रे जो आइडियोलॉजी रे विश्वास करे से आइडियोलॉजी से पिलांक पाखरे पहुंचू से युवक बंधु मानक पाखरे पहुंचू जे कला टंका जो माने बांटुचंती से दिने 2 दिन पर से कला टंका नथिबो किंतु मुद्दा सबुदिन पई वंचितबो एठाकार गोटे प्रमुख समस्या होउची गोटे दादन समस्या एवं एठिकार युवक माने बाहर राज्य को तमिलनाडु शेष दिन आपण जोटा कोन टच करना जोटा टच करिया चाहउचंती जोटा लोक छेबो छाडी जाइचंती आपण 20-25 दिन भीतर देखंतु आमे मेन फोकस करथुलु जो युवा वोटर पाखकू एबे एठी बरपाली रे गोटे माहौल सृष्टि गलानी एवं युवक माने आम संगे जोड़िबा को चाहउचंती तांको आडो से हमकु डाकुचंती विभिन्न क्लब को आमे जाउछु सेइटा गोटे हमर गोटे आमे आजिर फोकस होची विभिन्न क्लब निश्चित भाव प्रचार शेष दिन रे वर्तमान मैराथन कैंपेन आरंभ होई गलानी एवं जदि कांग्रेस दल कथा कहिबा प्रार्थी प्रणय साहू को पई सबु दलीय कर्मी एवं नेता माने मध्य अंटा भिड़ी गलेनी एवं पूरा ट्राय होई गलानी समस्त प्रकार जोरदार उद्यम चालीछि कांग्रेस निजर गड़ सुरक्षा पई उद्यम मध्य आरंभ कर सालानी सकाळ सकाळ धन्यवाद बळय सविशेष आलोचना पाई।